का हमारा जो टॉपिक होने वाला है वो होने वाला है फालके से रिलेटेड। उससे पहले मैं आपको एक चैलेंज करना चाहता हूँ। तो हेलो मेरे दोस्तों, तो कैसे हो आप सब? आई होप कि आप सब अच्छे होंगे। तो मैं फिर से एक और नए वीडियो लेके आ चुका हूँ। आज का हमारा जो टॉपिक होने वाला है वो होने वाला है फालके से रिलेटेड। उससे पहले मैं आपको एक चैलेंज करना चाहता हूँ। डिस्प्ले पे इल्यूजन क्रिएट होता हुआ दिखाई देगा, तो उसके सेंटर में एक रेड डॉट है, उसे आपको 30 सेकंड तक देखना है। क्योंकि आप वो 30 सेकंड तक उसे देख लेते हैं तो आप है ना चलने लायक नहीं रहोगे, क्योंकि वो ऐसा दिमाग है ना घुमा देने वाला है। स्टार्ट होता है अभी, क्योंकि आप सेंटर में देखते रहो गाइस। तो उसके वास्ते मैं 20 सेकंड देता हूँ आपको। 19, 18, 17 सेंटर में देखते रहना है गाइस। 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1। कॉन्ग्रेचुलेशंस गाइस, क्योंकि आपकी याददाश्त बहुत तेज है। तो आप अब मोबाइल स्क्रीन हटाकर आप सामने देख सकते हो, क्योंकि आपको सब घूमता हुआ नजर आएगा। तो फिर चलते मैं अपने टॉपिक के ऊपर। तो मैं फालके लगाने का प्रोसेस भी बताऊंगा और वो कैसे लगाते हैं। तो वीडियो स्किप मत करना, एंड तक जरूर